তবে আমাদের রাজ্যে আমরা কংগ্রেস দলের পক্ষ থেকে সর্বতভাবে বিজেপিকে হারানোর জন্য বিজেপির এই নির্বাচনের পরাজয়কে নিশ্চিত করার জন্য আমরা আমাদের ইন্ডিয়ার জন্য শক্তিশালী করার সমস্ত রকমের প্রচেষ্টা দ্বিতীয় প্রশ্ন হলো প্রদেশ কংগ্রেসের সভাপতি পরিবর্তনের পর বিদ্যুৎ সিনহাকে অধিকাংশ কংগ্রেসের মিটিংয়ে দেখা যায় দ্বিতীয়ত এক এক থাকে উনি পোল্লাশোরে আছেন বা তিনি ত্রিপুরার আছেন মূল বিষয়টা কি আসলে बृজিত বাবু কি কংগ্রেসের মিটিং থেকে সরে যাচ্ছেন বা बृজিত বাবুর সঙ্গে যে সম্পর্ক ছিল এনএসও উনিও পদত্যাগ করলেন দল থেকে বিষয় গতকাল সর্বভারতীয় কংগ্রেস কমিটি কর্তৃক বিভিন্ন প্রাদেশিক জেলা জন্য আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে স্ক্রিনি কমিটি রানা ক্যাপি সিং এবং দুজন সদস্য জয়াবর্ধন সিং

সকলের সঙ্গে মিহিত হয়েছে তাদের কথা শুনেছি বিভিন্ন আমাদের এই রাজ্যে

sono vincito, la mamma ha detto che è venuta, che è e scrivi un commento in questo, cosa successo a te? la সব স্তরের নেতা কর্মীদের সঙ্গে বিহিত হয়ে এই প্রার্থী চয়নের যে বিষয়টি এতে কংগ্রেস কর্মীদের মধ্যে একটা ব্যাপক উৎসাহ অন্যান্য রাজ্যে যেমন দেখা দিয়েছে আমাদের নিরপেক্ষ এবং যোগ্যতা সম্পন্ন প্রার্থী নির্বাচনের ক্ষেত্রেও একটা কাজ করে ওনারা আন্দোলন

काम करने का मौका मिला और अभी आशीष लाल के साथ भी काम करने का मौका मिला आ, शायद आपको तो उपस्थित नहीं थे जब गिरीश चौधाकर जी आए थे उनकी फर्स्ट विजिट में यहाँ पे पीस की मीटिंग, मीटिंग, मीटिंग हुई थी और उसके बाद दो मीटिंग्स हुई हैं दोनों मीटिंग में भी जिंदा उपस्थित थे और फिर उसके बाद जो भी डिस्कशन हुआ इंचार्ज के साथ बैठ के वो भी उपस्थित थे मीटिंग में और हर हाँ कार्यक्रम

दिसंबर महीने में प्रियंका गांधी त्रिपुरा में आने वाले हैं अभी तक आया नहीं राहुल गांधी भी आने वाले थे। राहुल गांधी भी टच करेंगे भारत जोड़ो न्याय यात्रा में सभी मतलब नॉर्थ ईस्ट के सभी स्टेटों में टच करके उन्होंने गया रिहा तक कि पश्चिम बंगाल में भी गया है त्रिपुरा को इतना छोटा करके क्यों देखा जा रहा है एक बार नहीं आ सकते क्या देखिए मैं आपको एक बात बता दू हर एक चीज का एक प्लान होता है ठीक है ये बात है कि त्रिपुरा के साथ किया जा रहा

त्रिपुरा के लोगों को हताश नहीं होने देंगे क्योंकि पूरे नॉर्थ ईस्ट में त्रिपुरा ही एकमात्र स्टेट है जहां पे सबसे ज्यादा लड़ाई एकजुट होकर कांग्रेस लड़ती है तो हमारे जितने भी कार्यकर्ता है उन सबको बोलना चाहती हूं कि निराश ना होइए राहुल जी और प्रियंका जी जल है कब मन को डेट फाइनल हुआ इससे पहले तो डेट दिया था मगर आया नहीं वही मैंने बोला ना कि सोनिया जी की तबीयत ठीक नहीं थी इसलिए वो postpone किया गया है तो मोस्ट प्रोबब्ली जो डेट्स होंगे वो अभी अनाउंस जब भी फाइनल होगा वो हम लोग आपको अपडेट आप कर कराएंगे तो ये बिना देखिए जब तक फाइनल डिसीजन नहीं होता है हर एक पार्टी को ये हक हाँ है कि वो चयन करे इंटरनल सिलेक्शन होता ही है चाहे वो कभी

तो अभी सब लिखित में गया है दिल्ली में, तो दिल्ली में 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 तो होगा फिर उसकी बनेगी, फिर उसकी बनेगी वो सीसी में जाएगी, उसके बाद ही पता चलेगा कि फाइनल तीन या चार क्योंकि जो लोग उनसे लो उन मिले हैं सबने अपने अपनी लिखित में अपनी, जाहिर की है, अपनी इच्छा है वाले, वाले कांग्रेस हमेशा तैयार ही है और ही। आप कुछ भी हमारे आगे हम बिल्कुल राहुल जी के साथ हो हमारे प्रदेश अध्यक्ष के साथ हो त्रिपुरा के साथ हो या पूरे भारत के लोगों के साथ हो हम कंधे से गंधे मिलाकर आगे लड़ाई लड़ेंगे और लोगों तो के हकों के लिए लड़ेंगे

केपीएस राणा जी और सुजा जी यहाँ पे उपस्थित थे कल शाम को पाँच बजे से नौ बजे तक जितने भी कार्यकर्ता थे या फिर जितने भी लोग थे जिनके आकांक्षाएं थी कि कभी, कभी वो लोकसभा तो लो, के लिए लड़ेंगे वो लोग सबके साथ उन्होंने मीटिंग करी है और जो लोग कल नहीं आ पाए उनके लिए हाथ सवेरे फिर नौ से दस बजे टाइमिंग रखा है और कुछ लोग बेशक आज सवेरे आए और उनसे मिलकर गए ये पहली बार हुआ है जब PCC के द्वारा एक ओपन सर्कुलर सर्कुलेट किया गया है जहाँ पे कार्यकर्ता आकर अपनी मन की बात कर सकते हैं ऐसे नहीं है कि हम सिर्फ अपनी मन की बात करते हैं और दूसरों की मन की बात नहीं सुनते तो इस बार सबकी मन की बात सुनी गई और स्क्रीनिंग ने ये निर्णय लिया कि सब लोग अपना जो

फिर उसके बाद फाइनली इंडिया साइंस के तहत जैसे और किस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे उसके तहत फिर हम कैंडिडेट का नाम अनाउंस करेंगे और इस बार हमने ये चाहो कि ये पूरा प्रोसेस डेमोक्रेटिक प्रोसेस में हो हर एक को बोलने का हक हाँ मिले तो यही था हम लोगों का स्क्रीनिंग प्रोसेस का इसके बारे में आपको अगर कोई प्रश्न पूछना है तो आप पूछ सकते हो इंडिया की तरफ कोई

हम बीजेपी के खिलाफ एक सशक्त लड़ाई लड़ सकते हैं और त्रिपुरा तो के लोगों के हकों के लिए लड़ सकते हैं गतकल और आज कितने लोग बात किया है उसकी स्क्रीनिंग कमेटी के साथ स्क्रीनिंग कमेटी के साथ शाम को पाँच बजे मीटिंग शुरू हुई थी तो रात को साढ़े आठ पौने नौ बजे तक मीटिंग चली है तो कुछ लोग ग्रुप्स में थे कुछ सिंगल थे कुछ दो दो लोग थे तो काफी लोग मतलब तो पूरा पीसीसी भरा हुआ था तो काफी लोग मैं अंदाजे से मैं आपको बोल सकती हूँ कि करीबन दो सौ जन तो कल मिले हैं और आज समय करीबन पांच से दस जन मिले हैं जो लोग नहीं आए एक और बात से मैं आप सबको अवगत कराना चाहूंगी कि प्रदेश के सब वरिष्ठ नेतागण के साथ ही डिस्कशन किया गया है चाहे वो प्रदेश अध्यक्ष हो चाहे वो हमारे सी डब्ल्यू सी हो, हो चाहे वो गोपाल रॉय जी हो हमारे माननीय विधायक दा के साथ भी बात की बिलजीत दा पहला शहर में है तो वो बोल रहे थे कि आ जाएंगे सवेरे पर वो आ नहीं पाए पर फोन पे उनकी वार्तालाप हो चुकी थी हमारे चेयरमैन के साथ तो सभी वरिष्ठ नेता दलों को साथ में देकर ये स्क्रीनिंग कमेटी मीटिंग आगे बढ़ा है